मूसलाधार बारिश से ढहा आशियाना, दबकर 2 महिलाओं की मौत। लगातार हो रही मूसलाधार बारिश एक परिवार के ऊपर कहर बनकर टूटी। बारिश की वजह से पूरा निजी मकान ढहकर देखते ही देखते मलबे में तब्दील हो गया और मलबे में दबकर 2 महिलाओं की मौत हो गई और एक बाल बाल बच गया। पूरा मामला है जनपद हमीरपुर के मुस्कुरा थाना क्षेत्र के उपरह का गांव का, जहां बीती रात लगभग शाम 7:30 बजे हो रही मूसलाधार बारिश से पूरा मकान ढह गया और उसके मलबे में घर में रह रहे लोग दब गए। आनन फानन में मोहल्ले के लोगों ने मौके पर पहुंचकर दबे लोगों को निकाला, लेकिन एक महिला ने मौके पर ही दम तोड़ दिया था और दूसरी महिला को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र मुस्कुरा ले गए, जहां उसको जिला अस्पताल के लिए रेफर कर दिया। रास्ते में ले जाते समय दूसरी महिला की भी मौत हो गई। जानकारी के अनुसार राजू नामदेव अपनी पत्नी शीलू और उसकी बुआ दूरजी घर पर ही थे, तभी अचानक पूरा मकान बारिश की वजह से ढह गया और दोनों महिलाओं की दबकर मौत हो गई। मृतक शीलू पत्नी राजू नामदेव उम्र लगभग 30 साल अपने पीछे 4 मासूम बच्चियों को छोड़ गई है और एक बच्चा पेट में था, और उसकी बुआ दूरजी पत्नी धूराम उम्र लगभग 60 साल निवासी ठौर थाना राज, जिसके 4 लड़के हैं। हालांकि राजू पुत्र मूलचंद उम्र लगभग 33 वर्ष, जिसको सुरक्षित निकाल लिया गया। हमीरपुर उत्तर प्रदेश से हरीश चंद्र राजपूत की रिपोर्ट। देखते रहिए आपका अपना यूट्यूब चैनल आंचलिक खबरें, अपनों की खबर आप तक। क्या घटना हो गई? ये घर पर ही तो दब गई यार। कौन कौन दब गया उसमें? एक बहन थी, अच्छा एक बहू और ये लड़का। अच्छा, तो कोई हताहत हो गया है क्या? कोई ख़त्म हो गया है क्या? हाँ खत्म हो गए, बहू खत्म हो गई। हाँ अब बहन नहीं थी, हाँ। अभी हुई में पहुंची, वो अभी खत्म हो गई। अच्छा, यही लड़का आ गया था। ये कितने समय की घटना है दादा? कितने समय की घटना है? वही 8 के लगभग हुए, 9:30 को 8 के लगभग। शाम को 8 बजे के आसपास। 8 बजे हुए। तो क्या उस समय बारिश हो रही थी? भैया क्या नाम है आपका? राजू। कहाँ के रहने वाले हैं आप? क्या घटना होगी आपके साथ? रात को पानी तरफ से रहे थे, मैं जा रहा था पकड़ के अपने निकाल लूँ, सीढ़ियाँ निकाल लूँ। मेरे पीछे घरवाली और हमारी बुआ खाना खा के छोड़ के काटी, वहाँ पर पहुँच गई। मैं घुस गया भीतर, हमारी बुआ और घरवाली रह गई बाहर, दीवार गिर। कितने समय की घटना है भैया ये? कितने समय की 8 घटना बजे है? के लगभग। बारिश की वजह से मकान ढह गया? बारिश की वजह से